माय चैनल। इन माय क्रिएटिविटी चैनल में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको वाटर फाउंटेन बनाना बताऊंगी, जो कि आपके घर के किसी भी एक कॉर्नर को बहुत सुंदर लुक देने वाला है। चलिए वीडियो को आगे करते हैं। ये मैंने यहाँ पे कुछ थर्मोकॉल के पीसेस लिए हैं और ये कार्डबोर्ड है। इस कार्डबोर्ड का मैं कॉर्नर वाटर फाउंटेन बनाने वाली हूँ, इसलिए इस तरह से शेप ले लिया है और इसको मैंने इसके अंदर एडजस्ट कर लिया। थर्मोकॉल का पीस है ये, बिल्कुल इसी के शेप में मैंने इसको कट कर लिया है। ये वाला थर्मोकॉल यहाँ पे लगाना है आपको, ये मैंने इसके बराबर का लिया है। और ये जो टू पीसेस हैं वो इधर लगाने हैं आपको। और ये मैंने वाइट सीमेंट लिया है, उसका मैंने घोल बना लिया है। और ये कुछ फैब्रिक है, इसको पूरा मैं कवर कर दूंगी इसमें। मैंने यहाँ पे ये एक पाइप लगाया है। पाइप में यहाँ से मोटर की ये जो नली है वो इसको यहाँ से जॉइंट किया है, इसमें एक होल कर दिया था। और इस पाइप का नीचे का जो पोर्शन है उसको मैंने बंद कर दिया है और मोटर को यहाँ से जॉइन करके इसको इस तरह से मैंने फिक्स कर दिया है। और ये वायर को मैंने ऊपर के साइड से निकाला है। यहाँ से मैंने इसके ये सरफेस पे पूरे पे सीमेंट लगा दिया है, ये वाइट सीमेंट है। और इसकी एजेस में भी मैंने सारे में सीमेंट भर दिया है, ताकि जब इसके अंदर पानी भरा होगा तो ये लीक ना करे। और ये मोटर को मैंने यहाँ पे रख दिया, इसको मैंने इसके पाइप के अकॉर्डिंग यहाँ से कट कर दिया है। अब इसको मैं यहाँ पे सेट कर दूँगी। ये देखिए, इसकी एजेस पे भी मैं सीमेंट कवर कर दूँगी, ताकि बिल्कुल भी पानी नीचे ना आए। ये देखिए, मैंने ये सेकंड कॉर्नर भी लगा दिया है, थर्ड कॉर्नर भी लगा दिया। आपको विशेष ध्यान ये रखना है कि ये सारी एजेस अच्छी तरीके से बंद हो जाए। सीमेंट से, वाइट सीमेंट से ही यूज़ करना है इसका। और ये सारी एजेस, अब ये थर्ड कॉर्नर जो मैंने लगाया, इसकी ये जो एजेस अभी मैंने भरी नहीं है, ये भी फिल करना है। इस तरह से ये सारा फिल कर देना है आपको। ये देखिए, मैंने इसका थर्ड कॉर्नर भी लगा दिया है। ये जो कॉर्नर्स लगाए हैं इनमें मैंने हल्का हल्का सा सपोर्ट दिया है, नीचे थर्मोकॉल लगाए छोटे छोटे पीसेस सीमेंट में डिप करने के बाद में। आप भी ऐसा ही कीजिए। और ये थर्ड कॉर्नर भी मैंने उसके ऊपर लगा दिया है। मैंने यहाँ पे ये वाइट सीमेंट का बिल्कुल पतला घोल बना लिया है। अब इस घोल में मैं ये जो पेपर्स के पीसेस मैंने यहाँ पे निकाल के रखे हैं, इसको अच्छे से डिप करूँगी। और डिप करने के बाद स्टोन का इफेक्ट देने के लिए मैं इन सारे पेपर्स को इस तरह से लगा दूँगी। ये देखिए, मैंने यहाँ पे ये स्टोन जैसा इफेक्ट दे दिया है। पेपर को वाइट सीमेंट में डिप करके लगाए हैं ये सारे, और इसको पूरा फिल करूँगी। इसको मैंने पेपर स्टोन से पूरा कवर कर दिया है। और वाटर टैंक से जहाँ से भी पानी लीक होने का डर था, वहाँ पे मैंने थोड़ा थोड़ा सीमेंट से उसको कवर कर दिया। वाटर टैंक भी लीक नहीं होगा। अब मैं इसको पेंट करूँगी। अब हम इसको पेंट करने जा रहे हैं। मैंने यहाँ पे ये कुछ वार्निश की डिब्बियाँ ली हैं। रेड कलर है, ये ब्राउन कलर है, और ये ग्रीन कलर है। इन सारे, और ये येलो कलर है। इन सारे कलर्स को मिक्स करके, स्टोन का कलर करके शेडेड इसको पेंट करेंगे। मैंने यहाँ पे ये वाला ब्राउन कलर पहले कर लिया है। अब इसमें थोड़ा सा येलो रेड टच दे देंगे।
ताकि इसमें स्टोन का इफेक्ट आ जाए थोड़ा इस तरह से। इसको ब्राउन कलर में अच्छी तरह से मिक्स नहीं करना है, सिर्फ कहीं कहीं पे इस तरह से टच देना है, थोड़ा सा ग्रीन टच दे देंगे इसको। ये देखिए इसमें स्टोन का इफेक्ट आ गया। इसी तरह से हम इसको भी पेंट कर लेंगे। सबसे पहले मैं इसको ब्राउन कर दूंगी यहाँ से। इसको पेंट करने में थोड़ी सी परेशानी आती है क्योंकि ये प्लेन नहीं रहता है ना, इसलिए। वैसे इजीली पेंट हो जाता है। ये देखिए इसमें थोड़ा सा ये डार्क ब्राउन है मेरे पास। इसके साथ इसको शेड कर दूंगी। ये देखिए देखिए इसका लुक बिल्कुल स्टोन जैसा दिखने लग गया। ये मैंने इसको सारे कलर्स में डिप करके, थोड़ा रेड, थोड़ा येलो, ग्रीन, अलग अलग मिक्स करके सारे ब्रश, एक ही ब्रश को बार बार दूसरे दूसरे कलर में डिप करके मैं इसको पेंट कर रही हूँ। इससे इसका बहुत ही प्यारा इफेक्ट आ रहा है, बिल्कुल स्टोन जैसा। ये देखिए मैंने ग्रीन कलर ले लिया, फिर ब्राउन, रेड, इन सारे शेड्स को मिला के स्टोन का कलर बन जाता है। रियली इजीली पेंट हो रहा है, कोई दिक्कत नहीं आ रही है। ग्रीन का इफेक्ट, कहीं पे ब्राउन का इफेक्ट मैंने दिया है। अब ये पूरा स्टोन जैसा दिखने लगा। ये देखिए मेरा रियल वाटर फाउंटेन बनके तैयार है। इसमें मैंने कूलर का मोटर लगाया है, छोटा वाला, और ये लाफिंग बुद्धा जो मैंने बनाया है वो भी हैंडमेड ही है। आगे इसकी वीडियो मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ। बताइए कैसा लगा है। आप इसको घर के किसी भी कॉर्नर में रख सकते हैं कि बहुत ही सुंदर लगे। मैं इसमें रियल मनी प्लांट लगाने वाली हूँ क्योंकि मनी प्लांट छाँव में भी लग जाता है और उसको घर के अंदर भी रख सकते हैं और इसमें पानी भी रहेगा। थैंक यू। अगर मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी वीडियो को शेयर करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं। थैंक यू।